तो गाइस, हाँ, हम लोग अभी भी घर पे हैं। क्यों? हमें जाना था आज सुबह 7 बजे और अभी शाम के 7 बज रहे हैं। क्यों, आप लोग पूछोगे? क्योंकि हमें पता चला कि हम लोग एक्चुअली ट्रैवल कर रहे थे स्पेशल ट्रेन से, और बाय लिटरली कभी भी कुछ भी हो जाए, इंडियन रेलवेज की स्पेशल ट्रेन पर कभी भरोसा नहीं करना। पहले 3 घंटे हुई लेट, उसके बाद 4, फिर हम लोग ने सोचा अब तो लेट नहीं हो सकती है, 5 घंटे लेट हुई। और हमारा पेशेंस का आवर ग्लास धीरे धीरे कम होता गया। एंड हम लोग ने ट्रेन के लिए जो खाना बनाया था वो सब हम लोग ने खा लिया। वाओ, देखिए, बट नाउ ऑब्वियसली हम लोग को जाना ही है कोलकाता, इसलिए वी बुक्ड अ फ्लाइट, सो वील बी गोइंग बाय फ्लाइट एट 10:30 PM टुडे एंड वील रीच एट कोलकाता एट 12:30 PM। अब घर की हालत देख, बस अटैची सब पैक के हम लोग ही पैक नहीं हो पाए। हम लोग पैक होके अनपैक हो गए। हाँ, से हाय मामा। देखो घर की हालत ऐसा लग रहा है हम होटल में लेओवर हो रखा है। सो अभी सिर्फ वेट करना है एंड वाइल वी आर वेटिंग सो डायरेक्टली एट द एयरपोर्ट, क्योंकि हम लोग एयरपोर्ट ही जा रहे हैं ऑब्वियसली। सो एयरपोर्ट पे आपको मिलेंगे हम लोग फिर से, तब तक के लिए बाय बाय।